बाहर पे चला जाना, मैं उल्टी सामने करूंगी भाई साहब। भाई तरबूज का लेके जाता ही ले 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 समझ नहीं आता उसका भी आकर के पेन ले ले के बारे में कुछ बता सकती हो? शुरुआत है, देखते हैं आगे आगे क्या होगा। गाइस हमारा चैनल है 3 सिबलिंग्स के नाम से, यस वीडियो अपलोड हो जाएगी जब भी होनी होगी, मेरे को नहीं पता एडिटिंग में कितना टाइम लगेगा। पहला प्रैंक करने जा रहे हैं अपनी एल्डर सिस्टर के, तो देखते कैसा होता है। हम दोनों मिल के प्रैंक करने वाले हैं, मिल के प्रैंक करने वाले हैं गाइस। हमारे चैनल पे प्रैंक्स ही आएंगी बहुत सारी, तो प्लीज़ मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना, सपोर्ट दो यार, प्यार दिखाओ। अगर आप भी ऐसे शेयर करते हो अपने सिबलिंग्स के साथ करते हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। प्लीज डू सपोर्ट गाइस। थैंक यू सो मच, कीप सपोर्टिंग। चलो चलो चलो। A few moments later. क्या लाई पीना है इसे? ये तो लाखों साल पुरानी दवाई के लिए आई। लाखों साल पुरानी नहीं है, बुरा की भी मिट्टी में थी तो बात अलग है। तो ऐसे पोंछ के तो लाती। कौन सी दवाई लिया है? डब्बा चाटना है, दवाई पीनी है। कौन सी दवाई उठा के लाई? यार पहले पानी पी। भाई तेज ना। कौन से जूप है? पता नहीं कौन सी दवाई। तू पी ले। जूफैक्स फोर्टे पता नहीं। आता मत पी चल। देख उन्होंने बिना देखे नाम बता दिया, बढ़िया दवाई है ये। वो भैया उनको जानकारी है इसकी। और ये पता है वहाँ के रेलवे वालों से क्या बात कर रही? एमिल पीनी है तो पक्का खास। मुझे कोई दिक्कत नहीं मतलब। नहीं बिल्कुल, बस मेरे से दूर रहिए भैया, हम कोविड के सब हम कुछ बोलेगी क्या हमारी टीम बताते नहीं। हाँ भाई क्या हो गया भैया पानी पीते पीते? मैं अभी तुझे ऐसी कॉपी करूंगी देख। यार मेरा कुत्ता भी बहुत सुंदर है, बोलता है मेरा कुत्ता बड़ा महंगा मंगाया था ये मैंने। पता मैंने भी बोलने वाली बिल्ली मंगाई थी, दे नहीं रही है चंपू सी। कैसी? ऐसी अश्लील है ये लोंडा। कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है लड़का, ये अश्लील है ये लोंडा। तू है और तू क्या है मेरा? क्या ये बाल खोल के हीरोइन कितना मस्त लग दिखा रही है, क्या सोच रही है अपने आप में? कैटरीना कैफ है तू? एक्सक्यूज मी, मैंने बाल इसलिए खोले हैं। हां बर्तन धो के आया, मेरे बालों में वो ही है। यार मैं नहीं पी रहा यार, ये गंदी सी दवाई यार। मैं तो सुबह दवाई वाली पीनी क्या तूने? तू ही पीने बता ना पीना। देखते गंदी चीजें मना कराना, गाली दे रहे हैं। क्या हो गया गले में? ओ मैं भी अपने कुत्ते का बर्थडे ऐसे मनाऊंगी। कैसे
दर्द हो रहा है यार मेरा। ओ यार कितनी प्यारी है यार ये। बोले काशी की दवाई पीने में रखी हुई। गजब बेइज्जती है। शॉट सॉरी नहीं कुनी नहीं, सबसे सीनियर टीचर है संजय। संजय नहीं, मैंने तुझे ही पढ़ाया। हाँ नहीं काली माता कैसे आती है आराम से देखेंगे कैसे आती है? कैसे इधर आके दिखा। अच्छा याद नहीं आना एड्रेस करा था ये मेरा देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। काली की माता कहूँ कुत्ता ज्यादा लग रही है। तुमसे तो हो रही हूँ। यार मेरी तबीयत खराब है, तू मार रहा है। मार रहा है बेटा पी ले ऐसा बेटा कोई भूल जाएगा पी ले मेरे तू लाल मार रही है यार, गलत बात है। उन तो पीछे चुईया हट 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 शॉट और खाली कुकर गैस पे चढ़ा लास्ट ईयर लॉकडाउन में आया था ना। हाँ क्या क्या हरकतें आई थी नहीं। चम्मच तो ला, मैं पीऊंगा। अरे गंदा ना हो। चाट के पीता यार गजब बेइज्जती। निकाली थी निकाल भाग वीवा को नहीं दिखाई पे देखो अल्लाह माफ करे, बहुत मनुष्य लग रहे हो, मत करो, रहने दो रहने दो, बहुत बुरे लग रहे हो। तौबा तौबा तौबा, थारा मूड खराब कर दिया। क्या क्या कह रही है? प्लीज खेल रहे साथ आ जा तेरे बाप से करेंगे एक ही है कोई बात नहीं बोल ले ऐसे नहीं करते कुनी मैं। तू ऐसे सुटाने की पता तू एक जगह रख भाई भाई रहने दे यार, मेरा सर दर्द हो रहा है यार। चमन सुनियो अंजलि देखो इसकी रोगा रुका यही जाए मट्टा इतनी गंदी लग रही है चांद पाने तो क्या दिक्कत है तुझे भाई, मेरी मर्जी। पैसा सॉरी मैंने पट्टा पहनाया था भूल गई मैं यार क्यों छेड़ रही है यार? ओ मम्मी मैं क्या मम्मी आ जाएंगे अंजलि तो क्या कह रही थी, टीवी की बीमारी कुछ कह रही थी। मैं कैसे कह रही थी तू नहीं बता सकता मुझे। भाई पी ले दवाई जब मैं पिलाऊं नहीं नहीं कुनी सोडे के प्लीज, साथ लेगा पानी के साथ मेरे को नहीं पीनी दवाई यार, सर दर्द हो रहा है मेरा। बस लाइट बंद कर दो, मेरे को सोना है। इसमें शराब होती है इससे नींद आ गई सब लगने लग गया मेरे को भाई सब। खामोश क्यों हो जो भी कहना
आज मत गा यार, कौन मत गा। एक्सपायर है। ऐसा नहीं, ये जो पिएगा वो जरूर है। मतलब तुम मेरे को एक्सपायर करना चाहती है? भाई बोलो अभी के समय बाद सोऊंगे नहीं। जी वापस वो खांसते अरे कितनी गंदी है। नहीं। अरे भाई क्या हो गया कुन्नू, मेरे को ऐसी मजाक नहीं करना। नहीं मत पिलो बेटा, खुद भी मत पी, मरना नहीं है मुझे बेटा बेटा। मैंने पी ली है तब मैं ना देखो पूरी पूरी देखो, पूरी रात खांसी बर्दाश्त कर ली। नहीं यार, तू मेरे मुंह पे खांसेगा। ये नहीं पीना चाहता मैं, प्लीज। देख यार, तू खांसेगा रात भर, जा देख। मजाक छटके मत करो। एक ढक्कन पी ले। अच्छा एक ढक्कन में देख नहीं पी फर्क सकता देख, यार। इसमें लिखा हुआ है एक ढक्कन पीते ही। वो एक गंदी जड़ी बूटियों से बनी है यार ये। बेटा अच्छी है ये, आयुर्वेदिक है। तो ही पी भी दिया मैं, खा आज देखो आज मिली वो वाली मैं मास्क लगा के सो जाऊंगा, लेकिन ये नहीं पीऊं। इसमें बड़ी सी चीजें नहीं बनाई नहीं है, उधर लौंग से। है, तुलसी है, देख। खुशबू सोच उल्टी आ रही है मुझे सच में। हाँ ये हमने करा तो था। नहीं कुछ नहीं। इसकी चॉकलेट जा गया। ये कहाँ से आ गया इसके पास अपनी? A few minutes later. नहीं आ रहा भाभी जी, पता है कहाँ से? मेरे चौराहे, ये जो ये चौराहे के सामने जो गली नहीं जाती चौड़ी सी, वहाँ के कोने में से भर के यहाँ तक लाना। और कुल्लू ने भाई मैंने भी पानी भरा ऐसे वो हो गया था, मैंने तो लाइन लगी। और लाइन के तो बड़ा अच्छा है। हाँ, पानी पानी ये जबकि बात है। मैं ऐसा कर गरम पानी मैं पी आपको ले। साथ ले जाते थे। रोकर भाई की बात की बात है। मैं नमक डाल चल के। मैं आ रहा हूँ, बेचारे मैं कब कब मैं पानी मंगवा के ले वो बोतलों में हाँ। स्कूटी एक पे वीडियो अच्छा। ऐसा लगता था पानी वाले हम पानी सप्लाई कर रहे हैं। ओ उसकी यार इससे नहीं पूछो यार तू क्या बात है? पानी कवन मसल दे यार। रुक जा, वो ला रहे हैं वो बना के। बाहर को चला जाना। मैं उल्टी सामने करूंगी भाई साहब। भाई तरबूज का लेके जाता ही। ले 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 समझ नहीं आता उसका। आकर के क्लीन नहीं होगा। ऊपर लागू एक बंदा अबे क्या काटे वाला खरबूजा खा रहे क्या तुम? ओ भाई सूखी खांसी बहुत गंदी होती है यार। यार पी ले मैं कि सूखी खांसी के लिए ऐसे लिखा हुआ है जो स्मोक करते हैं उनकी खांसी ठीक करते हैं। भोलेनाथ की कसम लिखा हुआ है इस पे। बड़ा लक्ष्य है तो पढ़ा दूंगा सबको। कमर मसल जल्दी। दवाई खाइए क्या तुमने? यार तो तमीज नहीं है यार, तू बड़ी बदतमीज है यार। यार ये पानी डालिए तुम लोग मैं कमर मसल। मुझे हंसी खा बेटा दीदी उठ जाएंगी दीदी ना। विक्स लगाओ सो जा। चल। मिक्स ऊपर है ना, मम्मी ऊपर ले इसको कोई फर्क नहीं। इसमें दूध नहीं, डाल नहीं, दो। हाँ? इसमें दूध भी डाल भाई कर ले, लेकिन यहाँ मत करियो, टॉयलेट चला जा। दो। बाहर जा यार। वो भी तो नहीं रही। आप मैं पी ले यार, बात मान, दवाई पी ले। मैं नहीं पीता। मैं ये गंदी दवाई मैं नहीं पीता। मैं पी ले और ठीक हो जाएगी खांसी। नहीं पी नहीं वो यार। खिलाऊंगी पक्का तेरे को। नहीं मैं नहीं खा सकता यार, नहीं पीऊंगा मैं यार। तुझे मम्मी कसम अपनी टॉयलेट क्रॉस। यार सुनिए ये गलत बात है, नहीं एक यार। ढक्कन। मैं कुछ उल्टी हो जाएगी मुझे सच में, कुछ बहुत अच्छी बात है ना, गंदी। अंदर का गंद निकल जाएगा अरे साफ। नहीं उल्टी हो जाएगी मुझे बेटा, बस कर, बस बहुत हो गया, अब नहीं सहा जा रहा। काउंट नहीं देखना चाहता वो मैं। खिला के हाँ, चले, मैं- दो मिनट के लिए।
नहीं कुनी तुझे मेरी कसम। इसलिए कहती हूँ उसको उस पर बैठने के लिए मत बोला पर उसके हिसाब से छोटे है ये सब। कुनी मत कर यार। असमी जादू जवान चल रही है तेरी। मुक्का मार के पिला दूंगी बता के मुक्का। नहीं नहीं शादी। यार आज बोलने से मना करेगी, बोल मना नहीं कर सकती तो बोल दे यार, बस कर कुनी नहीं। आशी प्लीज इसकी भलाई के लिए कर रहे हैं, मैं कुछ गलत नहीं कर रही। एकदम नीचे देख ले, आजा देख लिया मुझे, तुझे पता है तूने मुझे देख लिया। आजा बस कर, प्रैंक हो रहा था, बहुत खांस लिया मैं, इतना टीबी हो जाएगा मेरे को सच में खांसते खांसते। ओ तेरी शक्ल। ओए नहीं, काला कैसे कर रही थी? काला देखे आप उसको। कुछ भी कहो भाई, इतराती है लेकिन केयर करती है। प्रैंक कर ही दिया फाइनली मैंने। तो क्या हो गया भाई, लूज मोशन हो गया। दुनिया देख रही है, हकीकत है यार। आप क्या कहना चाहेंगे इस प्रैंक में? मुझे ऐसा लगता है कि हमने ज्यादा ही कुछ और बहुत तेज है ना ये लड़की, इसको पहले से पता था, मुझे ऐसा लगता मुझे भी ऐसा शक हो रहा था सच में, मुझे प्रॉपर। बोले ना कि और स्पेशल थैंक्स मैं कहना चाहूँगा हमारे भाई एंड भाभी को। ए फुटेज कैमरा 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 स्पेशल थैंक्स। बिल्कुल आएगी तू, पारी होगी अब। मैं तेरे मुंह पे मार दूंगी अभी। ओए आजा आजा, चलो चलो भीख मांगनी है, भीख मांगनी चलो। है गाइस, वीडियो पसंद आए तो मेक श्योर वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना, सब्सक्राइब कर देना शेयर भी और कर बेल देना आइकन यार। को दबाना मत भूलना। तो ये हमारा चैनल, हम है 3 सिबलिंग्स। तो गाइस सपोर्ट अस। हाँ सपोर्ट कर दो चैनल पे थोड़ा सा। पहली वीडियो है गाइस, प्लीज और प्यार ये लोग बरसा इतने देना। बदतमीज है, बिना बताए प्रैंक कर दिया मेरे तू ऊपर। बता के प्रैंक और कौन इस सा? पे प्रैंक होता रहेगा, अब पता नहीं कब होगा। ये तो मुझे भी नहीं पता। वीडियो जल्दी आ जाएगी तो जल्दी से जाके सपोर्ट दिखा दो। लव यू ऑल, बाय।